जी अस्सलाम वालेकुम भाईजान, खैर खैरियत जी इंशाल्लाह बेहतरीन। उम्मीद करेंगे सारे भाई खैरियत से होंगे माशाल्लाह। नुमान गोर फार्म और अब्दुल गोर फार्म पे ये 20 जानवर सेल हुए हैं भाई। पार्टी आई हुई है फैसलाबाद से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। भाईजान क्या नाम है? मोहम्मद सुल्तान। सुल्तान भाई कहाँ से आए हो? फैसलाबाद। फैसलाबाद कौन सी जगह से? मक्कू वाला। हाँ जी। ठीक हो गया। ये भाई जानवर किसने लिए हैं? लकी भाई ने लिया? किसने? लकी भाई ने लिया ना। माशाल्लाह। आपको इधर आके कैसा लगा? कैसे जानवर मिले? बहुत अच्छे जानवर। क्या प्राइस क्या था? क्या किसी किस्म की कोई लूट मार? कोई एक बाल का भी इधर कोई आपको हमारे यहाँ तकलीफ़ पहुँची है? ये आपकी वीडियो पूरा पाकिस्तान देखेगा। अगर कोई आपको तकलीफ़ हुई है तो आप बता सकते हो। अगर आपको रेट ज़्यादा लगा है या आपकी इधर खिदमतदारी नहीं हुई, किसी किस्म का एक बाल का भी कोई ऐब नुक्स है ना, वो बोल सकते हो मेरा भाई। ये आप लकी भाई को भी हमारी शिकायत कर सकते हो। ये वीडियो लकी भाई के पास भी जाएगी। ठीक हो गया सर। अस्सलाम वालेकुम भाईजान। वालेकुम अस्सलाम। क्या नाम है भाई का? अताउल्लाह भाई कैसे हो? खैरियत से हो? भाईजान कहाँ से आए हो आप? मैं ये लाहौर से। लाहौर से माशाल्लाह। भाई कैसा लगा इधर आके? आप क्या लाहौर पूरे पाकिस्तान वाले लोगों को क्या मैसेज देना चाहते हो कि भाई इधर? नहीं बहुत अच्छा लगा, आपने बहुत अच्छी खिदमत की है। जी जी माशाल्लाह जानवर बहुत प्यारे हैं। जी जी और नासिब प्राइस में मिले। सही हो गया। और कोई ऐसा वैसा मसला कोई चीज़ बात कोई किसी किस्म का रोला चक्कर कोई है तो अभी शेयर कर सकते हो। नहीं कुछ भी नहीं, माशाल्लाह बहुत अच्छा लगा है। जी अल्लाह आपको इज़्ज़त दे माशाल्लाह। ये लाला जी माशाल्लाह 20 जानवर भाइयों ने लिए हैं माशाल्लाह। जी अल्हम्दुलिल्लाह। ये 20 के 20 ब्रीडर हैं माशाल्लाह, बकरे हैं जी। इंशाल्लाह जो भाई हमारा फार्म का विज़िट करना चाहता है बेशक आ जाए। हमारा रब्ता नंबर 0315 21 37 786। दूसरा है 0300 पूरा 472 1509 जी इंशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।